जो जात रहे उनके काटे जमा करा 20,000 उनका ले जमा करेला सब 20,000 हमारा बाकी अंत में हिसाब किताब कर दी। मान के चलो 30,000 बैठ जाता 60,000 लगी जोड़नी हो जाएगी अरे मान के चलो हो गया हौ चकला 10 कर दिया लेके टोटल हो जाए इधर ये चेंज बना तो भैया हौ लेके ये हरिया के 2.5 बीघा 1.5 बीघा 4 बीघा निकाल दो में क्या 15 क्या होगा अरे 14 बीघा सोचा 1 घंटा अधिका लगे ये एक हिसाब बा शाम के मत कटवावा आगे साहब को रुकी ना आई रोकी है ये ना लेकर के जबरदस्ती का 1 बजे रुकनी कहता कि ना कम से कम 9 बजे तक चलने दो 9 बजे रात ले हाँ मालिक बोल रहा है हमको तो आप करल बतिया होती है कैसे कैसे बोल करवेंगे आपको मथुरा और क्या वसम है मथुरा वृंदावन होता है ठीक बा मान लो कि कोनो कंपनी के नहीं थे गिल में